ये TVS Apache RTR 160 है और ये BS4 मॉडल में है। अभी ये बाइक स्टार्ट है और आप इंजन की आवाज़ को ज़रा सुन लीजिए, क्या चीज़ की आवाज़ आ रही है। जैसे मैं रेस बढ़ाता हूँ तो आवाज़ कम हो जाती है और रेस छोड़ते ही आवाज़ बढ़ जाती है। दोस्तों ये बाइक वाइड स्मॉग भी दे रही है। ये बाइक वाइड स्मॉग भी दे रही है, तो इसके लिए हमें इंजन खोलना पड़ेगा। तो फाइनली हमें इंजन खोलना है और इंजन खोलने के साथ ही आप लोग को दिखाएंगे कि ये आवाज़ आखिर कहाँ से आ रही है। फाइनली गाइज मैंने TVS Apache RTR का फुल इंजन ओपन कर दिया। देखिए यहाँ पे ये सारे पार्ट्स है, इधर फुल इंजन हमने ओपन कर दिया। लेकिन इसमें ज़्यादा कुछ खास काम हमें नज़र नहीं आया, सिर्फ हेड सेंटर का काम होगा, वाइट स्मोक दूर होगी, क्रैंक बिल्कुल इसका ठीक ठाक है। और वो आवाज़ कहाँ से आ रही थी वो लास्ट में आप लोगों को बताऊँगा, ठीक है। तो दोस्तों मैंने फुल इंजन तो ओपन किया, लेकिन क्रैंक का काम मैंने बिल्कुल भी नहीं किया है। क्रैंक बिल्कुल ठीक ठाक था और पूरी तरीके से वॉश कर दिया हर पार्ट्स को, और मैं फुल इंजन अब फिटिंग करने जा रहा हूँ। हमने सिर्फ हेड सेंटर का ही काम किया है, पिस्टन डाला और बल्ब डाला है, बाकी कुछ नहीं डाला है। मुझे एक काम और करना था कि इस बाइक की जो क्लच प्लेट है पूरी तरीके से सीज हो गई थी, पूरा इंजन गंदा हो गया था, जिसमें कि मैंने सोचा कि फुल इंजन खोलकर ही हम वॉश करके दोबारा इसको लगाएंगे। और एक जो आवाज़ आ रही थी वो भी हम चेक कर लेंगे, कहीं गियर बॉक्स में कोई चीज़ लूज तो नहीं है। तो वो मैं आपको लास्ट में बताने वाला हूँ कि आखिर वो आवाज़, वो साउंड कहाँ से आ रही थी, किस वजह से आ रही थी, वो बिल्कुल आज मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हम ये सभी गियर बॉक्स वगैरह सेटिंग करके हम बाइक को फिटिंग करते हैं। अगर फुल इंजन फिटिंग करने की वीडियो देखना चाहते हैं तो आप लोगों को अगली वीडियो में दिखाएंगे। तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा। तो फाइनली दोस्तों मैंने इंजन रिपेयर कर दिया पूरी तरीके से, इंजन खोल के वापस मैंने इसको लगा दिया और बाइक अभी स्टार्ट है। आप इंजन की साउंड को सुन सकते हैं, पहले जो साउंड आ रहे थे वो पूरी तरीके से ख़त्म हो चुकी है। ठीक है, अभी ये बिल्कुल स्लो है, अभी रेस भी नहीं दे रखा हमने। ये कितना मस्त, कितना बेहतरीन साउंड आई है इंजन की, ज़रा से भी कोई वो खटखट वाली आवाज़ नहीं रहा। एक नंबर, RPM भी बहुत ही लाजवाब है। मेरा टाइट कर। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करें, पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही नोटिफिकेशन को ऑन करें। जैसा कि मैंने आप सभी से कहा कि फुल इंजन फिटिंग करने के बाद या फिर लास्ट में आप लोगों को बताऊंगा कि आवाज़ कहाँ से आ रही थी। जहाँ तक कि आप देख पा रहे हैं कि मैं गियर शाफ्ट का एक स्क्रू बोल्ट लगा रहा हूँ, और गाइज यही बोल्ट लूज था और ये बोल्ट हमने लास्ट में खोला, पूरा इंजन हमने ओपन कर दिया, बाहर निकाल दिया चेम्बर, तब जाके मैंने देखा कि ये जो बोल्ट है ये लूज था। और अगर हम ये चीज़ें पहले ही चेक कर लिए होते तो मैं फुल इंजन ओपन नहीं करना पड़ता, सिर्फ इसका हम हाफ इंजन खोलकर रिपेयर कर देते और बना देते। तो ध्यान रहे गाइज, ये कोई गलती नहीं थी हमसे, बस एक मिस्टेक था, और आपसे भी ये मिस्टेक ना हो जाए। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो सबसे पहले इस बोल्ट को, इस न्यूट्रल स्विच को खोल कर चेक करें, ये जो स्क्रू बोल्ट है ये लूज तो नहीं है।
यही लूज़ था गाइस, इसी वजह से गियर शाफ्ट, इसके जो अंदर का जो स्प्रॉकेट वगैरह होता है, सेलेक्टर वगैरह होता है, वो आपस में टकरा रहा था, जो कि काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। तो ये पूरा चैम्बर हमने खोल दिया, हर चीज़, हर पार्ट निकाल दिया, तभी मैंने इस बोल्ट को खोला था, जो कि मेरे ध्यान से उतर गया था कि भई पहले ही मुझे खोल के देखना है। तो उम्मीद करता हूँ गाइज़, मैंने जो आपसे कहा, जो सच्चाई मुझे बताना था वो मैंने बता दिया। अब आप लोग हमारी कमियाँ ना ढूँढें कि भई आपकी ये गलती है, और ये किसी के साथ भी होता है, ठीक है? क्योंकि ऐसा हो सकता है किसी के साथ भी। तो मेरे साथ जो हुआ वो मैंने आप लोगों को बता दिया। तो इस स्विच को खोल के आप लोगों को एक बार चेक कर लेना है। थैंक यू। मेरी सच्चाई को आप लोगों ने देख लिया गाइस, मैंने फुल इंजन तो ओपन किया लेकिन क्रैंक का काम नहीं किया। कस्टमर भी सामने बैठे हुए थे। ये कस्टमर आए हुए थे महागमा के, ललमटिया से ये आए हुए थे, और कुछ ही दिन पहले मेरे से इन्होंने क्लच प्लेट और टाइमिंग चेन डलवा के गया था, जो कि आप लोगों ने शायद वो भी वीडियो देखा होगा। तो मैं बिल्कुल सच्चाई के साथ काम करता हूँ, ईमानदारी के साथ काम करता हूँ, कभी भी कोई कस्टमर के साथ धोखाबाजी नहीं करता। इसीलिए दूर-दराज से हमारे पास काम कराने के लिए आते हैं, हमारे वीडियो को देखते हैं, हमारे बारे में जानते हैं, समझते हैं हमको अच्छे तरीके से कि भाई सच्चाई के साथ काम होता है, ईमानदारी से काम करते हैं कासिम भाई, ओरिजिनल पार्ट्स डालते हैं, जो भी डालना होता है तो। और बिल्कुल उसके सामने ये सब काम हुआ, मैंने कस्टमर को ये बता भी दिया कि आपकी बाइक में यही समस्या थी। हालाँकि व्हाइट स्मोक तो दे रहा था, तो मुझे इंजन खोलने से फ़ायदा ही हुआ, नुकसान तो नहीं हुआ, और इंजन खोलने के बाद मैंने पूरी तरीके से क्लीन भी कर दिया इंजन को। और हमने ये भी देखा गाइस, इंजन क्लीन करने के बाद पहले से पिकअप भी काफ़ी ज़्यादा हमें मिलने लगा। जितना कि क्लच प्लेट सेटर मैंने पूरा किट डाला था, उससे ज़्यादा हमें इसके बाद हमें पिकअप मिला।